असलाम अलेकुम व्योज आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा ट्रिक शेयर करूंगी जिस एक ट्रिक से ही आपकी पुरानी कटलरी बिल्कुल नहीं जैसी हो जाएगी आपके सिंग की ड्रेन जो है वो अगर बंद भी है ब्लॉक भी है तो भी खुल जाएगी आपकी पुरानी टूटियां जो है उनमें नहीं जैसी चमक आ जाएगी तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं कि यह पुरानी कटलरी मेरे पास जो है जिसमें हमारी नाइफ से चमच हैं कांटे हैं यह सब वक्त के सासा डल हो जाते हैं बहुत ज्यादा यूज के बाद इनकी शा करते हूं अंडे वगरा उबालने के लिए तो जितनी भी कटलरी है इसमें मैं इस तरह से सेट कर दूँगी ताकि यह पानी में अच्छी तरह से डूब जाए यह देखे इस तरह से रखने के बाद अब हम इसे चुले पे ले जाएंगे चाहें तो तंडा पानी भी डाल सकत कर देंके होगा अप पुराना यहानी यह दुपर भी यूज़ कर सकते हैं जिसमें रोटियं ऊहरा रखी हूं इसतमाल शुदा पाम भी यूज कर सकते हैं यह पर Scientogy ले रही हूं इसको बड़ा part हम ले लेंगे और इसको तीन फिसों में डिवाइट कर लेंगे इस तरह से प यह देखिए यह चुके अलॉमीनियम फॉयल है तो अलॉमीनियम से जो हमारे स्टेनले स्टील के बरतन है उनमें बहुत ही जबदसी चमक आ जाती है जब यह पानी में बॉयल होगा तो इसकी मदद से बरतनों की जो चमक है वह बिल्कुल नहीं जैसी हो जाएगी अब हम इस उ उबलने देना है और अगर आपके कटिलरी कोई डिजाइनिंग वाली है तो उसमें इस तरह से थोड़ी बहुत मैल लग जाती है या चाय वाले जो चमच होते हैं उसमें कलर सा जाता है तो अगर ऐसा है तो फिर आप सिरका भी इसमें एड़ कर सकते हैं हाफ कप यहां मैं सि यह पानी गुजरेगा वहां वहां से आपकी ड्रेन बिल्कुल क्लीन हो जाएगी एक तो यह उबलता हुआ पानी है दूसरा इसमें सिरका चुंके डाला हुआ है तो सिरके से ब्लॉकिज खतम हो जाती है बांद नाली जो है वो उकल जाएगी और यह इस तरह से चान लिए ह चल्दी में मैंने यह चमच वगरा रख दी है इस तरह से यह बहुत जल्दी ड्राय हो जाएंगे और यह जो हमारी ड्रेन है यह बहुत अच्छी साफ हो गई है अगर इसमें कोई चीजें जम गई हों खाने वाले फूड पार्टिकल तो वह भी निकल जाएंगे और इसके स स्टेनलेस स्टील की तूटिया है और अलॉमिनियुम फाइल से जैसे जैसे रगड़ेंगे इसमें चमक आ जाएगी कोई स्क्रेचिस वगरा भी नहीं लगेंगे और उसके बाद सिंप्ली मैंने से किचेन के सपॉंज के साथ साफ कर दिया है और क्लीन करने के बाद आप इस हैं और अपनी पुरानी चीजों को नहीं जैसा भी कर सकते हैं यह किटन वीडियो आपको पसंद आई होगी लाइक करें लहाव